सानू इज्जत दिओ ब्लॉग विच इन्हां नूं घर ही दूजी बारी मंगया सालन नहीं लभदा मैं बीमार है तुसीं मेरा हाल ही नहीं पता कीता तुसीं दो ध्याड़े ब्लॉग पर दिल कैडा सोहना चाहता बने मतलब तेरे मुंह नूं राम आया जिस्म दर्द राम बना रहा मैं मुर्शद आ गए। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक अ ब्रांड न्यू ब्लॉग। आपका भाई आ गया एक नए ब्लॉग के साथ वापस। एक तो जिस वक्त मैं ब्लॉग स्टार्ट करा पिछू रक्षा चिंचियां वाले मंगल आ जाती है। एक जांदा पिया ट्रैक्टर ट्राली वो छां छां के पीछे खलो गई है। बाकी आप तो भाई ने 2 दिन व्लॉग नहीं अपलोड किया, आपके भाई की तबीयत थोड़ी सी खराब हुई थी, बुखार लग रही है। मैंने रिकॉर्ड करके रख लिया था कि मैं डॉक्टर के पास गया हूँ। साथ में फ्लैक्स लगी हुई है कि कम्बल नहीं पे फूली थी डॉक्टर के पास आया हूँ। ये हमारे मैं जगा रहा था तो अभी आप जाओगे ना मुर्तजा से मिलवाते हैं। ये जी अपने मुर्तज़ा भाई हैं। अस्सलाम वालेकुम मुर्तज़ा भाई। मुर्तज़ा भाई कैसे हैं आप बताएं, आपकी सेहत कैसी है? मुर्तज़ा भाई का भी जी जिस्म दर्द कर रहा था, मेरा भी जिस्म दर्द बुखार वगैरह, इसलिए ब्लॉग का मैंने पूरी डिटेल बताई है कि मैं बीमार होया हुआ था। राती उस्ताद जी जल्दी घर टुर गया, जल्दी घर गया। पहला सब तो पहला रोटी खाधी है, फिर दवाई लैन गया, जाके खड़िया नाल टीका लवाया तो फिर आराम है ना ना। उत्थे ग्रां एक डॉक्टर है तो मैं पहले रोटी शोटी खा ली फिर टीका लवाइए ना बेहोश हो गया। बाकी तेरे मुंह नूं राम आया जिस्म दर्द राम है। भाई नूं आया तो है दवाई लैन, भाई भी आ जाएगा आराम इंशाल्लाह। बल्कि दवाई ली है पर राम नहीं, मैं भी इत्थों ली सी मैनूं राम नहीं आया। साढ़े ग्रां दा डॉक्टर है बाज एक इंजैक्शन सुई वाला वो लांदा है, आराम आ जाता है। जरा क्लियर कर देना चाहिए ना जी जी। बाकी और भी शुगर मेला आंदा दसदे हैं। हालस दुध दा दही, उस तो बाद हालस दुध अजे नहीं आया जी। बाकी वो दही पी है ते ए महमा ते ए मुर्दाब है ते सानू नहीं पता, असी दुकान खोल ली है साढ़े को आके चीज़ां लवो ते इधरों आके दुध नहीं लवो भाई, सानू नहीं पता, असी दुकान खोल ली है। चेक करो जी ग्रीन पंजाब ग्रीन गाइस, आई एम बैक विद व्लॉगिंग एंड चाय आ चुकी है। ये मुर्तज़ा भाई की भी चाय आ चुकी है। मुर्तज़ा भाई बहुत ही हम्बल बंदे हैं, देखें नीचे बैठ के चाय पी रहे हैं। भाई करोड़ों का मालक, तो चेक करो किस तरह आराम ਨਾਲ बैठे ऐ भाई। हाँ मैं दस नहीं सकता कितने की मार्केट है, एवं अभी यार वाले बहने ने किधरे माफ करा दिहाड़ीदार मजदूरदार मालक से बाउट देन ओए तो मैच गांदा वा ता आउट खलोंदा है, नहीं तो है आराम नाल 10 बजे ही आंदा है। त्रोड़िया ने मालक आहो, पकौड़ियां दे त्रोड़िया ने मालक आहो, करोड़ां दे नहीं रोड़ां दे मालक रोड़ां दे नहीं त्रोड़िया। अच्छा अच्छा ठीक। करोड़ अल्लाह माफ करे, करोड़ दे कितने जेवर होंदे 10? पता नहीं मनु भी नहीं पता, जदों अल्लाह देगा इंशाल्लाह देगा। पता नहीं कल देगा ओ इंशाल्लाह बहुत पावर होती है। इंशाल्लाह वो टाइम लेके आऊंगा, तुम सेल्फियां मांगते फिरोगे। मेरा भरा मेरे नाल होएगा, मेरा भरा मेरे नाल होएगा। अच्छा ये गल ते ए मेरा भरा नाल होएगा मेरे। इस भरा नूं सानू पहले मगरू लाए, सारा नाल पहले मगरू लाएगा आएगा, तू मेरे लेवल दा नहीं शोरिया पर हो जा। ना ना तू तो मेरी जान है, जान तुम्हारे लिए जान भी हाजिर कतरा कतरा कर गए। समुंदर बन जाता है, बंद कर देना, बंद कर दे आगू जी। चेक करो जी, मैं दुकान का चाह चुक्का लैके आया तो रैंडम चाह लेनू साढ़े नाल भी प्यार हो गया। चेक करो पर दिल कैडा सोहना चाह दा बने मलाई दा, क्या बात है जी क्या बात है। लव यू ऐसा चाह ले जी गाइस। अस्सलाम वालेकुम। चेक करो जी साढ़े कोल आज फिर साढ़े मुर्शद आ गए। मुर्शद मैं बीमार है, तुम मेरा हाल ही नहीं पता कीता, तुमने 2 ध्याड़े व्लॉग भी नहीं बनाया, बीमार है मैं, तुसी भी कोनो आमले दे जो मेल है थोड़ी सी तबीयत खराब हफ्ता ही तो बाद। अच्छा बोलो ना ताकि समझ भी आगा आड़ियाँ, मैं बीमार हो गया, कोई भी आओ और नाम दरूद पढ़ जो आराम आ जाए। अभी तक गले की बात खराब हुई है।
गला अजे तक खराब है, दर्द कर रहा है, खंघ खंघ हुई है, बुखार लगे, राती टीका लगा हुई तशरीफ है, अजे तक दर्द है, तशरीफ में दर्द है, तशरीफ है, अजे तक दर्द है। राती की दवाई ली है तो आराम पाया है। पहला हाली गला खराब सी ते जुकाम जिहा सी ते वो दवाई ली है तो कोई नहीं आराम आया। रात शामी बुखार हो गया, तो घर गया, पहला रोटी खाधी है, फिर विआह भी बुलाया तो डॉक्टर को गया। अपनी उन्हें फीशा चंगा यार है, काम वेला फोन करो, पहला एक पहले महीने बीमार है, फोन कर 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 चुके को ना कोई चुप का जवाब क्या दे, तो मैं घर आया वहाँ या नहीं कम तेरा कर सकना है, फिर जवाब शाह फोन किया, जवाब शाह दवाई अल्लाह खैर कर। गाइस अभी घर जाने का टाइम हो चुका है। ये मुर्तज़ा भाई से दूध लेना था, मैंने खुद ही डाल के ले लिया, और ये मुर्तज़ा भाई आराम से बैठे हुए हैं, इनको नींद आई हुई है। ठीक है मुर्तज़ा भाई, मैं अभी ना घर से होके आता हूँ, आपको तो क्या कहते हैं, खाना इकट्ठे खाएंगे? कार रोटी ना पक्की हुई तो आमने फिर लैब सा मैं नान चने या पाए पूछा पाए लैब पाए गर्मी है। गर्मी है। देखे नहीं हमारे पास हादी भाई आए, हादी भाई अस्सलाम वालेकुम, हादी भाई स्प्लैश लेके आए, कहते हैं बदल ऐसे के देना कौन इसी बैंक है तो उनकी कतरा ये स्टार्ट नहीं तो ये सब तो आगे भी दिता है साथ में जाओ। हेलो तुम्हारा भाई आया कहते हैं मैंने बुला लिया अनीस काना है, ऐदा के नाम सी ऐदा ना फसी फसी आया, फसी रशीद आया, ਇਹ ਕਾਣਾ ਵੀ ਬਾਹਰ ਗਿਆ ਜੀ। ਇਹ ਆਦੇ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਦਿਓ ਵਲੌਗ ਵਿੱਚ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰ ਇੱਜ਼ਤ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਮੰਗਿਆ ਸਾਲਨ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ, ਇਹ ਇੱਜ਼ਤ ਮੰਗਦੇ ਨੇ ਵਲੌਗ ਵਿੱਚ, ਤੱਕੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਮੂੰਹ है तेरे इज्जत वाला। जी गाइस देखिए मैं गला खराब की सूरत में भी आपके लिए व्लॉग बना रहा हूँ, और जम्मू मुर्शद आ गए हैं, ये पबजी खेल रहे हैं जी, चेक करें आज फुल पंजाबी स्टाइल में आए हैं जी, धोती में, क्या बात है। और ये पबजी खेल रहे हैं, कौन सा जी, ये एंगर मैप है, एंगर या अंगर जो भी आप बोल सकते हो। वो किधर गया है? बंदा किधर गया है? बंदा खड़ा दिया उड़ मरेगा। रात को मैं भूल गया था व्लॉग एंड करना, तो इस व्लॉग को इधर ही एंड करते हैं। तो मैं नहा दो फ्रेश होकर जो है नाश्ता वगैरह करके दुकान जो बन चुकी, बाकी मिलते हैं इंशाल्लाह एक नए व्लॉग के साथ। इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिलाऊं, मुझे चाहिए ही चाहिए, तो लाइक मारो।